अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है समा और आप देख रहे हो समा राजपूती यूट्यूब चैनल। तो गाइस आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से अपने नाम की रिंगटोन वो क्रिएट कर सकते हैं। बहुत ही गाइस इजी है और आप ये गाइस मेरी वीडियो एंड तक लाजमी देखिएगा, जिसकी मदद से आपको पता लगेगा कि आप किस तरीके से अपने नाम की एक खूबसूरत रिंगटोन क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए गाइस बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि गाइस आप देख सकते हैं इस एप्लीकेशन का नाम है माय नेम रिंगटोन। तो इसको मैं गाइस ओपन करूँगा। ओपन करने के बाद गाइस आपने यहाँ से लैंग्वेज जो सी इंग्लिश चूज़ कर लेनी है और उसके बाद गाइस आपने माय रिंगटोन के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइस आपने प्लस वाले आइकॉन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ से गाइस आपने प्रीफिक्स वाले फर्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके यहाँ से गाइस आपने चूज़ कर लेना है कि आप अपने नाम से पहले कौन सा लफ्ज़ जो है वो ऐड करना चाहते हैं। तो यहाँ पे गाइस मैं हेलो ही रहने देता हूँ। बैक के ऊपर क्लिक करूँगा। यहाँ से गाइस मैं जो है अपना नाम ऐड कर देता हूँ। नाम ऐड करने के बाद यहाँ पे गाइस आपको ऑप्शन आएगा पोस्ट फिक्स का। तो यहाँ से गाइस आप कौन सा अपने नाम के आगे जो सी लाइन वो चूज़ करना चाहते हैं। तो जैसे कि गाइस मैं यहाँ पे चूज़ करूँगा ये वाला। जैसे कि गाइस मैं यहाँ पे एक जो है वो चूज़ कर लेता हूँ। तो प्लीज चेक योर फोन समवन इज कॉलिंग, इसके ऊपर गाइस मैं क्लिक कर देता हूँ। और रिपीटिशन जो है वो गाइस मैं वंस के ऊपर ही रहने देता हूँ। उसके बाद गाइस जो है वॉल्यूम है वो गाइस आप अपने हिसाब से इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। वॉइस जो सी गाइस आप मेल या फीमेल कोई सी भी गाइस आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और म्यूज़िक जो है गाइस आप यहाँ से जैसे कि मैं देख सकते हैं बैकग्राउंड म्यूज़िक के ऊपर क्लिक कर देना है। अब मैं गाइस आपको ये रिंगटोन जो सी है प्ले करके दिखा देता हूँ। Hello Osama, please check your phone. Someone is calling. तो गाइस जैसे कि आपने सुना, आप इस तरीके से अपनी रिंगटोन जो सी है इजीली क्रिएट कर सकते हैं। अब मैं गाइस आपको ये जो सी रिंगटोन है ये सेव करके दिखा देता हूँ। तो जैसे कि गाइस मैं सेव वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूँगा। यहाँ से गाइस मैं ओके के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं रिंगटोन सेव सक्सेसफुली। यहाँ पे गाइस आप देख सकते हैं रिंगटोन जो सी आ चुकी है। मैं गाइस इसके ऊपर क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद उसके बाद गाइस आपको यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा सेट एज रिंगटोन। तो गाइस आपने इसके ऊपर क्लिक करके सेट एज रिंगटोन के ऊपर क्लिक कर देना है और ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ से गाइस आपने इसको अलाउ के ऊपर क्लिक कर देना है, जिसकी मदद से आपकी जो सी रिंगटोन होगी वो सेव हो जाएगी। तो गाइस आप इस तरीके से अपने नाम की एक खूबसूरत रिंगटोन क्रिएट कर सकते हैं। तो गाइस इस एप्लीकेशन का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा। तो गाइस आप इसको वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ गाइस आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। अब तक के लिए इतना ही, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।